जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों आज हम एक जंगल है ऐसा जहाँ पे एक जो भी जंगल पेड़ है, कब्रिस्तान हाँ कब्रिस्तान है, और मतलब जितने भी पेड़ उगे हैं दोस्तों कब्रिस्तान के ऊपर ही है। यहाँ पे हम जहाँ पे खड़े उसके नीचे भी कब्रिस्तान है दोस्तों। सोच नहीं सकते बिलीव आप नहीं लोग, होगा। कब्रिस्तान बोले तो इसके नीचे किसी की लाश गड़ी होगी। आप सोच ये लो मजाक दोस्तों, की बात लग रहा है, सच आपको है। मजाक लग रहा होगा, ऐसा रियलिटी में यहाँ। और हम लोग की पूरी फटी पड़ी है, पूरा कब्रिस्तान है ये। और जितने भी पेड़ है उसके नीचे कोई ना कोई लाश जरूर होगा ही होगा। और यहाँ पे कहा गया है 100%। ऐसा कि जहाँ पे जिसको गाड़ते हैं उसके पेड़, उसके कब्र के ऊपर एक पेड़ को लगाया जाता है ताकि पता चले। तो आगे का बता। बाकी दोस्तों अभी हम लोग आगे चलते हैं, देखते हैं क्या सही बात है। कब्र तो है ये, हम भी मानते हैं, थोड़ी बहुत देखा हमने कुछ ऐसे कि कहीं पे पत्थर है, कहीं पे ये है। पेड़ भी लेकिन बहुत सारे हैं। ये बात है दोस्तों, पेड़ हरे भरे हैं, और आपको मालूम है खाद मिलती है तो पेड़ हरे भरे रहते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं क्या होता है क्या नहीं। चलिए ये पेड़ थोड़ा एंटीक है, ये थोड़ा एंटीक लग रहा है मेरे को, काफ़ी एंटीक लग रहा है ये पेड़ मेरे को, डरावना भी लग रहा। इसके आजू बाजू पूरा घेरा है दोस्तों, पूरा घेरा है दोस्तों। ये भी देखना, ये भी देखना, ये भी इसका देखना, इसका पत्ते कितने अच्छे हैं। यार पत्ते देखना कितने अच्छे हैं। ये पूरा घेरा है। ये देख राजा, राजा क्या बात है? आवाज आया, मैंने कुछ आवाज सुना, महसूस किया। ये राजा इधर आना, ए राजा, अरे ये राजा, क्या हो रहा है? कुछ तो आवाज आया मेरे को, तू क्यों जा रहा है उधर? अरे वो पेड़ को छू के देखना, आवाज आती है। तू भी चल के इसको छू के देख, डर लग रहा है थोड़ा, आराम से। गाइस आपको मजाक लग रहा है, आप यहाँ पे आओ, वीडियो शूट करो, हमको कमेंट करो, हम आपको लोकेशन दे देंगे। आप यहाँ पे आके एक बार वीडियो शूट करना, कसम से बोल रहा हूँ, पेड़ को हाथ लगाओगे आवाज आएगी। मैं छू क्या, डर लग रहा है। पास ही जाने से आवाज आ रही है। इधर आना, इधर बांधा हुआ है, इधर आना, इधर इधर आना। आवाज कहाँ से आ रहा है यार? बहुत सारे पेड़, सारे पेड़ में से आवाज आ रही है। इधर भी देख, इधर भी थोड़ा तो भी आवाज आ रहा है। कहाँ से आवाज आ रहा है? कोई बंदा भी तो नहीं दिख रहा। कोई नहीं है यार, इतना आवाज आ रहा है। चल यहाँ से, खतरनाक है। चल चल चल, यहाँ से बाहर निकल। चल बाहर से, बाहर चल, बाहर चल, चलो बाहर चल। गलत वीडियो बनाने आ गए।